सुबह का समय था। एक छोटा सा खेत, पास ही एक झोपड़ी और उसमें रहने वाला एक गरीब किसान जो रोज अपने खेत में मेहनत करता था। उसका एक प्यारा कुत्ता भी था। कभी कभी वो जोर जोर से भौंकता भी था, जैसे खेत की रखवाली कर रहा हो। एक रात जब सब सो रहे थे, दो चोर चुपके से खेत में घुस आए। उनका इरादा फसल चुराने का था। उसने चोरों को देखते ही जोर जोर से भौंकना शुरू कर दिया। शेरू का भौंकना सुनकर किसान तुरंत झोपड़ी से बाहर भागा। चोरों ने जब किसान को आते देखा तो वे डर गए और भाग खड़े हुए। किसान ने राहत की सांस ली और शेरू को प्यार से गले लगा लिया।